हिंदी विशे के अंतरगत मुहावरों की चर्चा चल लए थी इडियम्स की आए पहला मुहारवा देखते हैं उंगली उठना, निंदा होना दूसरा है उंगली पकड़ते पहुचा पकड़ना थोड़ा साथ सहारा पाकर अधिक के लिए उत्साहित होना तीन नंबर पर दिया है कानों में उंगली देना इसका अर्थ बनता है किसी बात को सुनने की चेश्टा न करना चार नंबर पर दिया है पांचों उंगलियां घी में होना सब प्रकार से लाव ही लाव और नेक्ट में दिया है सीधी उंगली से घी ना निकलना सीधी उंगली से घी ना निकलना तो इसमें आपका अर्थ है भल मनसाहस से काम न होना छे नमबर पर दिया है ओट चाटना स्वाद की इच्छा रखना और साथ नमबर में दिया है ओट मलना तो इसमें आपका है ओट मलना दंड देना आठ नमबर में दिया है ओउट चबाना, तो इसका अर्थ बनता है क्रोध करना, नेक्ट में है नौ नमबर पर ओउट सूखना, प्यास लगना, दस नमबर पर दिया है कलेजे से लगाना, इसका अर्थ है प्यार करना, छाती से चिपका लेना, ग्यारा नमबर पर दिया है कले कलेजा थाम कर रह जाना, अफसोस कर रह जाना, 13 नमबर में दिया है कलेजा निकाल कर रख देना, तो इसका अर्थ बनेगा अत्प्रियवस्तु अर्पित कर देना, 14 नमबर पर दिया है कलेजा ठंडा होना, तो इसका अर्थ होता है संतोस होना, 15 नमबर पर दिया है कान के अर्थों में लिया गया, दूसरा है, कान उमेठ ना दूसरे का, तो दंड या चेताऊनी देने के लिए कान मरो न ये मसलना, सत्रवा दिया है कान खोलना, सावधान करना अठारवे नमबर पर दिया है कान देना तो इसका अर्थ होता है ध्यान देना उन्नीस नमबर में दिया है कान पर जू न रेंगना तो इसका अर्थ बनेगा बेखवर रहना 20 नमबर में देखिए कानों में तेल डालकर बैठ जाना तो इसका अर्थ होता है बात सुनकर भी ध्यान न देना 21 नमबर पर दिया है कान पकरना तो कान पकरना मतलब प्रतिग्या करना 22 नमबर है कान भरना, निंदा करना 23 नमबर में दिया है कानों कान खबर होना मतलब बात फैलना 24 नमबर में है कान फूकना तो इसका आर्थ होता है चेला बनाना गुरु मंत्र देना 25 नमबर पर है कान काटना इसका आर्थ होता है बढ़कर कारे करना 26 नमबर में दिया है कान खड़े होना तो इसका आर्थ होता है होस्यार होना 27 नमबर में दिया है खून खौलना तो इसका आर्थ होता है गुस्सा चढ़ना 28 नमबर में दिया है खून सूखना तो इसका आर्थ होता है अधिक डर जाना 29 नंबर में दिया है खून पीना, इसका आर्थ होता है मार डालना या सताना, 30 नंबर पर दिया है खून सफेद हो जाना, बहुत डर जाना, वीडियो डेखने के लिए धन्यवाद हमारा चैनल सब्क्राइब